hello lads and lasses. Today, we will talk about the differences between Urdu and Hindi. Hindi and Urdu together are called Hindustani. Hindustani is an Indo-European language belonging to the indo-Iranian branch. I've got a question. What makes them different then? Hindi is Hindustani written in Devanagari script and borrows more Sanskrit words. Whereas, Urdu uses a script based on the Arabic alphabet, and borrows more Arabic and Persian words. Hindi is associated with Hindus and Urdu is associated with Muslims. With nothing else to say, let's go straight to the audios, folks. के लिए एक सिमुलेटर तैयार किया गया है जो असातिज़ा और तलबा की मदद कर सकता है। देखिएगा साइंस एंड टेक्नोलॉजी बुलेटिन क्लिक में। अमरीकी महकमा खारजा के तर्जुमान ने जमात उद-दावा के सरबराह हाफिज सईद की रिहाई की मजम्मत करते हुए हुकूमत पाकिस्तान पर जोर दिया कि उन्हें गिरफ्तार करके सजा को यकीनी बनाया जाए। हाफिज सईद की MPO के तहत नजरबंदी खत्म होने पर उन्हें अदालती नजरसानी बोर्ड की सिफारिश पर गुज़िश्ता रात रिहा किया गया था। तफसील के साथ लाहौर से नामानिगार उमर दराज। जमात उद-दावा के मकामी मरकज़ जामिया कादसिया में ये मंजर नया नहीं है। ताहम जमात उद-दावा के सरबराह हाफिज सईद इस मरतबा 10 माह के बाद यहाँ वापस लौटे हैं। अहमदनगर में प्रधानमंत्री का संबोधन, कहा एक तरफ कांग्रेस NCP के खोखले वादे और दूसरी तरफ NDA के बुलंद इरादे। कर्नाटक और केरल में भी प्रधानमंत्री की रैलियां। लोकसभा चुनाव के दूसरे और तीसरे चरण के लिए प्रचार तेज। कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी की तमिलनाडु के कृष्णागिरी में जनसभा, बीजेपी अध्यक्ष अमित शाह के ओडिशा के क्यूझर में रैली। चुनावी बॉन्ड्स पर सुप्रीम कोर्ट का निर्देश, चंदे की जानकारी 30 मई तक चुनाव आयोग को सीलबंद लिफाफे में सौंपने का आदेश। चुनावी प्रक्रिया में पारदर्शिता के लिए अदालत ने बताया जरूरी।